हेलो एवरीवन, नमस्कार, प्रणाम जी सबको जी। आज ये है मेरे पास जल नीति का पॉट और ये गिलास, इस जग में गुनगुना पानी है और नमकीन वाला पानी है ये। तो आज अभी मैं कर रहा हूँ, आपको जल नीति करके दिखा रहा हूँ। वो बहुत टाइम बाद कर रहा हूँ जी, मतलब और मुझे याद भी नहीं है कि मैंने लास्ट टाइम कब किया था, लेकिन आज जल नीति कर रहा हूँ। बहुत टाइम से सोच रहा था कि जल नीति करूँ करूँ करूँ, लेकिन समझ नहीं आ रहा था मेरा पॉट गया कहाँ, मतलब। तो ये है जल नीति का पॉट है ये। अब मैं क्या करूँगा कि पहले अपने राइट नोस्ट्रल से इसको अंदर डालूंगा और मुंह से श्वास प्रश्वास करूँगा और फिर हमारे लेफ्ट से पानी बाहर निकलेगी। एक बार यार देखना आप ध्यान से। हाय हाय, मज़ा आ गया। नाक से ऐसे करूँगा, कॉलेज टाइम याद आ रहा है भयंकर। फिर मतलब यहाँ अच्छे से घुसा देना इसको और मुंह से सांस प्रश्वास करना है, नाक से नहीं लेना। अगर नाक से आप सांस लें तो आपको यहाँ चढ़ेगा और फिर आपको हेडेक टाइप को हो जाएगा। हाँ हाँ हाँ, होती है जल नीति। जिन लोगों के नाक में गंदगी जमा हो, जिनके नाक में बलगम जमा हो, जो भी बैक्टीरिया आपके नाक में, वो सारे बाहर निकलते हैं। इसके साथ साथ एलर्जी होती है, साइनस हो, सर्दी जुकाम बहुत ज़्यादा रहता है, तो उन लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया अभ्यास है। इसका अभ्यास करें आप दैनिक रूप से, इससे पाएंगे कि आपकी नींद में भी आपके सुधार होगा और आप स्ट्रेस से भी आप मुक्त होंगे जी, क्योंकि पूरा ये ऊपर एरिया हमारा पूरा अच्छा हो जाता है इससे। तो आप ये नीति का अभ्यास करिएगा, बढ़िया है। कुछ करना कुछ नहीं है, बस थोड़ा बहुत जानना है क्या क्या होता है। तो मैं बहुत टाइम बाद कर रहा हूँ इसको। आज मुझे याद है कि मुझे याद नहीं कि मैं लास्ट टाइम, अब ये है कॉलेज के दिन याद आते हैं बाकी तो पता नहीं। पुणे में आकर को मुझे लग रहा है मैं तीसरी बार किया ये, 3 सालों में तीसरी बार। बाप रे, बहुत लंबा टाइम है। बहुत, मैं खुद बोल रहा हूँ, मैं बहुत गलत है अपने साथ, नहीं करना चाहिए इसको हमें हमेशा। अब मैंने एक ही लिया है कि मैं हमेशा करूँगा इसका अभ्यास, मतलब मज़ा आ गया फिर, मतलब